बेनेली 600i और जी 800 का साउंड चेक करो गाइस, किसका साउंड सबसे बढ़िया है कमेंट करके बताना। कितना बेस है? सिर्फ 4000 आरपीएम तक ही मैंने रेप करा था, बहुत ज़्यादा नहीं करा क्योंकि वहाँ पे अंकल बैठे थे, गाली बकेंगे। अब इसका देख लेते हैं, अब इसके 4000 आरपीएम पे ही सुन लेना आप। चाहे छोड़ो, यही सही है। बताना भाई किसका साउंड आप लोगों को ज़्यादा अच्छा लगा, और शॉर्ट पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करके जाना।